दोस्तों इस तरह का जो कनेक्टर है एलवीडीएस, वो निकालने का एक आसान सा तरीका है। क्या है, अगर हम ऊपर से इसको हीट देते हैं तो ये प्लास्टिक पार्ट है जो ख़राब हो जाता है, आपको पता है। इसका इजी वे ये है, आप गन ले लो, हॉट गन, और इस तरह टेबल के नीचे रख के आपको इसको इस तरह से हीट देनी है नीचे से। मैंने अभी फुल रखा हुआ है जो ब्लोअर है मेरा। ये देख रहे हो आप। ये भी खराब स्केलर है, इसमें से मैं निकाल के डाल रहा हूँ, समझो, एक ओके में। ठीक है, ये देख सकते हो आप, प्लास्टिक भी इसकी जली नहीं है, बिल्कुल ये इंटैक्ट निकला है।